ऐ जमीन व आसमान के मालिक, तेरे सिवा कोई दर नहीं है। तू रहमान है, रहीम व करीम है। या रब्बी, मेरे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे। मुझे राह हक पर कायम रहने की तौफीक अता फरमा या रब्बी। ऐ बेसहारों के सहारा मेरे रब, हर महाज पर हमारी मदद फरमा। तेरी राह में चलने वालों को हौसला अता फरमा या रब्बी। हमारी रियासत, हमारी कौम